रथयात्रा पूर्व पुणी लघुचाप 21 तारिख पर्यंत प्रबल वर्षा भिजिब कि रथयात्रा आज ओडिशा रे बढ़िबो वर्षार परिमाण आसुछि भीषण वर्षा लघुचाप प्रभाव रे सारा ओडिशा को सतर्क सूचना रथयात्रा बेले वर्षार संभावना बढ़ी आज ओडिशा रे वर्षार परिमाण बढ़िबो बोली आंचलिक पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। प्रारंभिक आकलन अनुसार 17 तारिख पर्यंत वर्षा जारी रहिबो एवं परे लघुचाप प्रभाव रे वर्षा आहुरी बढ़िपारे। आज 20 जिला पई येलो वार्निंग जारी करा जायछि। बरगढ़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, कंधमाल, कलाहांडी और रायगढ़ में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सेबरी जाजपुर, कटक, पुरी, खोर्धा, जगतसिंहपुर, नयागढ़, गंजाम और गजपति जिले में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा नहीं सतर्क कराई। आसंता 2 दिन सारा ओडिशा रे वर्षार प्रभाव देखा मिलपारे। आज कंधमाल जिला ऑरेंज वार्निंग जारी होता बेले अन्य समस्त जिला येलो वार्निंग जारी रही। आसंता काली गजपति और केन्द्रापड़ा ऑरेंज वार्निंग एवं बाकी 28 जिला येलो वार्निंग जारी कराई। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उत्तर बंगोपसागर में पुणी एक घूर्णिबलय सृष्टि होबार संभावना रही। आसंता काली सुधा लघुचाप परिणत होपे। यार प्रभाव में 17 तारिख वर्षार तीव्रता बढ़िपारे और 17 ରୁ 21 तारिख पर्यंत प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार आकलन कराई। चलित मौसुमी ऋतु में मालकानगिरी, रायगढ़, कलाहांडी, नवरंगपुर, गजपति, देवगढ़, सुंदरगढ़, मयूरभंज और बालेश्वर जिले में स्वाभाविक ठारू कम वर्षा रेकर्ड होइछि। अन्यपटे बरगढ़, बलांगीर, नयागढ़, ढेंकानाल, कटक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा जिले में स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा रेकर्ड कराई। रथयात्रा को नजर रखी पाणीपाग विभाग परवर्ती बुलेटिन पर नजर रखा परामर्श दिया। रिपोर्ट ओडिया एक्सप्रेस।